तो भाई सीन कुछ ऐसा है, आज पीसी बिल्ड होने वाला है। माइक मैंने सेटअप कर लिया, थोड़ा सा ऑड सी सिचुएशन बनी हुई है इस कमरे में, लेकिन पीसी बिल्ड आपके लिए खास इसलिए होने वाला है क्योंकि हमने यूज़ किए हैं सारे यूज्ड कंपोनेंट्स। पीसी बिल्ड स्टार्ट से एंड तक होने वाला है। वीडियो बिल्कुल ऐसे ही रहने वाला, कोई यहाँ पर एडिटिंग वगैरह ज़्यादा खतरनाक वाला नहीं करने वाला कुछ भी। तो वीडियो शुरू करते हैं, इसका सिस्टम देखते हैं कि हम क्या क्या यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं। ये है हमारे पास Ryzen 5। हमारा बजट इस पीसी बिल्ड के लिए लगभग 20,000 रुपये था, तो Ryzen 5 आ जाना एक अच्छी ऑप्शन थी। और ग्राफिक कार्ड भी यूज़ करेंगे, उसको भी बताता हूँ ये कौन सा है। ये Ryzen 5 हमारा 1600 आ चुका है। इसका प्राइस वगैरह बाद में बात करते हैं। 6 कोर 12 थ्रेड वाला CPU हमारे पास आ चुका है, इसको हम यूज़ करने वाले हैं। और फ़ोन से वीडियो रिकॉर्ड हो रही है तो भाई ज़्यादा क्वालिटी भी नहीं रहेगी। सिंपल सी वीडियो में रिकॉर्ड करना चाहता था। जो बंदे अभी अभी नए नए पार्ट्स बाय करने वाले हैं उनके लिए भी, और जिनको बजट ही कम है, 3200G लगाने की जगह पर 4650G लगाने की जगह पर ये पीसी बिल्ड 1000 गुना अच्छा होने वाला है। अब बात करते हैं नेक्स्ट कंपोनेंट्स के बारे में। यूज्ड कंपोनेंट मैंने सारे बाय कर रखे हैं और वो पार्सल थोड़ा सा ऊपर पड़ा हुआ है मेरा, कुछ दिनों पहले आ गया था, ये आज ही आया। ठीक है, ये लो सबसे मेन कंपोनेंट हमारा ग्राफिक्स कार्ड, जो कि हम यूज़ कर रहे हैं RX 470। बाद में बताता हूँ कि इसी को क्यों बाय करना पड़ गया। और भी अच्छे अच्छे मॉडल्स मिल रहे थे, क्योंकि भाई पहले तो इन्होंने बहुत खतरनाक काम किया था प्राइसिंग के ऊपर। हम सभी को पता ही है कि किस प्राइस के ऊपर हमने पीसी पार्ट्स को बाय किया है, नए भी और पुराने भी। ठीक है, ये हम थोड़ा साइड पर रख देंगे सारी चीज़ें। और ये हम हाँ कौन सी रैम है, ये G-Skill की Aegis DDR4 देख सकते हो आप। ठीक है, इसको हम यूज़ करने वाले हैं। 16 GB की रैम है, 3200 मेगाहर्ट्ज़ वाली। ठीक है, इसको हम यूज़ करेंगे CL19 19 19 43 की टाइमिंग के साथ ये आती है, इसको यूज़ करने वाले हैं। ये न्यू ही मिल गई यूज़ के प्राइस के ऊपर। ठीक है, आगे देखते हैं। इसको मैं यहाँ पर रख देता हूँ साइड पर। आगे हमारी पावर सप्लाई, ये फ़ैन मेरे को एक्स्ट्रा मिल गया क्योंकि पहले वाला CPU बर्न भी हो चुका है। तो ये सारे सीन्स आगे बैठकर बात करेंगे, पहले ये सारा सामान निकाल लेता हूँ। और सप्लाई और हमारा मदरबोर्ड, इसको मैं नीचे रखूँगा। ये हमारी सप्लाई हो गई और ये हमारा हो गया मदरबोर्ड। ठीक है, आप देख रहे होगे कि यूज़ कर रहा हूँ मैं AMD मदरबोर्ड है, H410 इंटेल का मदरबोर्ड AMD के ऊपर। ठीक है, हार्दिक भाई ने ये भेजा है हमको, ये इसका सामान हो चुका है। लेकिन ये बोर्ड हमारा है B350 ओवरक्लॉकिंग को सपोर्ट करता है। और ये है एसर का, ये सपोर्ट करता है या नहीं करता है इसके बारे में मेरे को कन्फर्म नहीं है, लेकिन B350 अगर आपको मिल जाए 2000 रुपये का तो अच्छी डील रहती है। तो अच्छा, मेरे को इसका प्राइस मिल गया तो मैंने इसको बाय कर लिया और ये हमारे बजट में फिट भी बैठ रहा था। 16 GB रैम, B350 मदरबोर्ड, Ryzen 5 1600, RX 470 और 550 वाट की सप्लाई। ये हमारा बोर्ड है। ठीक है, थोड़ी सी बोर्ड की सिचुएशन ठीक है, नॉर्मल है, बिल्कुल ओके है। इसको हम साइड पर कर देते हैं, इसके ऊपर ही रख लेता हूँ। ट्रेडिशनल काम एक बार मैं इसके साथ बूट करने वाला हूँ, उसके बाद हम जो अपने काम करते रहेंगे। ठीक है, सप्लाई की ज़रूरत पड़ने वाली है हमको, इसको ओपन कर लेते हैं। पहले नोट करने वाली बात यह है कि ये सारा सामान यूज्ड है, फिर भी हमारे बजट में आ चुका है। मैं आपको लास्ट पर प्राइस बताऊँगा। ये इसके ऊपर 20,000 रुपये भी पूरे स्पेंड नहीं हुए हैं। ठीक है, तो ये हमारा हो चुका है सप्लाई, इसको हम यूज़ करने वाले हैं। और मेरे को ढूंढनी पड़ेंगी पावर केबल्स, क्योंकि मैं ज़्यादातर पावर केबल्स को फेंक देता हूँ, मेरे पास ज़्यादा टिकती नहीं है। ठीक है, और केस को दिखा दूँ मैं आपको, केस के बारे में बता दूँ। केस हमारे पास पहले से था, हम उसी को यूज़ करने वाले हैं। ये यहाँ पर पड़ा हुआ है। ठीक है, तो अभी बात को समझो। बंदे का लिमिटेड बजट था, उसके पास पहले से केस था, उसके पास अपनी स्टोरेज थी। SSD हमारे पास यहाँ पर पड़ी हुई है, ये रही हमारी SSD Gibronix 240 GB हर्ट्ज नहीं। ये सारी चीज़ें हम यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं और ये 20,000 से भी कम में मिल चुकी हैं हमको। तो वीडियो शुरू करते हैं बिल्ड की। सबसे पहले तो निकाल लेता हूँ मैं अपना CPU। इसका तो चलो टाइम लग के ही बना लेंगे थोड़ा सा। और मेरे पास थर्मल पेस्ट की कमी हो चुकी है, आयुष सर से फ़ोन करना पड़ेगा, थोड़ा कांटेक्ट करना पड़ेगा। ये हो चुका है हमारे पास 2 फ़ैन।
ठीक है, एक वो पड़ा, एक ये पड़ा। आई गॉट 2 फैंस विद 1 CPU। अब देख लो अच्छे से Ryzen 5 1600 इसको हम यूज़ करने वाले हैं। इसको रखता हूँ साइड पर और हमारा CPU लगाते हैं सबसे पहले। स्टार्टिंग से लेकर एंड तक भगवान का नाम लेकर ये रहा, देख लो स्पेशलिस्ट वीडियो बना रहे हैं ये लीजिए हमारा CPU लग चुका है। थर्मल पेस्ट की बारी आ जाती है। आई होप है और ये बहुत है, और ये बहुत है हमारे लिए। ये कूलर मास्टर का है यहाँ पर मेरे पास, कूलर मास्टर का, हाँ मास्टर जेल प्रो। ठीक है भाई। फैन इसका तो गया गुजरा थोड़ा सा, पहले वाला अच्छा है मेरे पास, तो मैं उसी को यूज़ करने वाला हूँ। इसकी कंडीशन थोड़ी अच्छी पड़ी हुई है। बैक प्लेट उठा लेंगे ज़रा। और मेरे पास आईयू शील्ड नहीं पहुंची, ये बड़ी दिक्कत आएगी आपको। ये सबसे बड़ी चीज़ रह जाएगी जब आप यूज्ड चीज़ें बाय करोगे, तो आपको आईयू शील्ड बंदे से होगी, उनके पास होगी, ऐसा नहीं है कि होगी नहीं, होगी लेकिन आपको मिलेगी नहीं। क्यों? भूल जाता है, हर कोई भूल जाता है कि आईयू शील्ड भी भेजनी है। फ़ैन लगाते हैं अभी, और मैंने स्क्रू ड्राइवर भी नहीं उठाया अभी तक। तो अभी हमारा जो CPU लग चुका है, बहुत मुश्किल से लगा है ये। थोड़ा सा मेरे को यहाँ पर एक गड़बड़ लग रही है कि या तो इसका जो बैक प्लेट है वो तो इसके साथ वाली लग रहा है मेरे को, जहाँ भाई इसका कोई और दिक्कत है, यहाँ पर फ़ैन में दिक्कत है, थोड़ा सा टाइट लगा पहले से ज़्यादा। आई यूज सम अदर कूलर्स, जैसे कि हमारे साथ इसके साथ आया ही था, तो वो भी सेम ही था। ठीक है, अभी रहेगी हमारी केबल। सबसे पहले केबल हमारी जाएगी फ़ैन के लिए, CPU फ़ैन के लिए, यहाँ पर। लो भाई, हमारा सबसे बड़ा काम हो चुका है यहाँ पर। अभी छोटे मोटे काम रह चुके हैं, तो वो शुरू करते हैं। पहले तो मैं एक निकाल लेता हूँ हमारी साटा केबल। यूज्ड PC में शायद आपको ना मिले, तो ये आपको ये 2-4 चीज़ें हैं। साटा केबल होगी, आपकी पावर केबल होगी, ये आप चीज़ें जो है आप अपने पास अलग से थोड़ी बहुत आप अमेज़न से ऑर्डर कर सकते हो। रैम मैं कहूँगा कि इससे अच्छी और भी मिल जाएगी, ये तो कुछ भी नहीं है। ये सिर्फ एक स्टिकर लगा हुआ इसके ऊपर, और मेरे को बंदे ने चिपकाई कि इसके ऊपर शील्ड लगी हुई है, और मैंने पिक भी नहीं मंगाई उसकी। उसने बोला कि जी स्किल किया, मैंने हाँ कर दी, क्योंकि आई थॉट कि जी स्किल वाली ये पूरी होगी जो हमको चाहिए होती है। लेकिन अच्छी डील मिल गई मेरे को, 1500 रुपये में ये कुछ नहीं कहती। तो नई रैम है बिल्कुल ही 16 GB की। ठीक है, आई थॉट 1500 में तो नहीं आई है, थोड़ा बहुत प्राइस मैं आपको जो है ऊपर दिखा दूंगा बाद में। रैम हमारी लग चुकी है। सप्लाई निकाल लेते हैं अभी। सप्लाई का 550 वॉट की ये थर्मल टेक की है। ये भी आपको कूलर मास्टर वगैरह की देखने को मिल जाती है, तो आप उनकी तरफ भी जा सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि आपको इसी को बाय करना है। और अभी मेरे दिमाग में एक चीज़ आई, जो मैंने आपको बताया था कि ये ओवरक्लॉकिंग सपोर्ट करता है या नहीं करता है। आई थॉट ये नहीं करेगा, क्योंकि यहाँ पर जो है एक ही 12 वोल्ट का एक ही ATX पावर पेन है, और ये मेरे को ये देख कर ज़्यादा आ गया कि एक ही है यहाँ पर। जिन बंदों ने बिल्कुल भी PC बिल्ड नहीं किया है, ये आपके लिए गाइड तो मैं बिल्कुल भी नहीं कह सकता कि ये गाइड है आपके लिए, लेकिन आपको आइडिया लग जाएगा कि यूज्ड PC पार्ट्स और नए PC पार्ट्स में कितना अंतर रह जाएगा। उसके बाद परफॉर्मेंस का भी हम आइडिया लगाएंगे कि कितनी परफॉर्मेंस आपको जो है एक्स्ट्रा मिलेगी यूज अगर आप बाय करते हो, और क्या क्या इसका जो है आपको नुकसान रह सकता है। ठीक है, माइक थोड़ा नीचे कर लेता हूँ, ऑडियो नहीं जा रही होगी आपको अच्छे से। अभी देखते हैं, पहले बूट में चल पड़ा। थोड़ा इसको साइड पर कर देता हूँ। ओ RGB देखने को मिल रही है आपको यहाँ पर, RGB। ठीक है, फर्स्ट टाइम बूट हो रहा है तो थोड़ा सा टाइम ले सकता है। ओह शिट मैन, हाई टेक गैजेट्स थोड़ा होता रहता है। ठीक है, चलता है इतना, इंडिया है ये। डिस्प्ले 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 दे दे भैया, डिस्प्ले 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 आ चुकी है डिस्प्ले।
न्यू CPU इंस्टॉल्ड, FTPM-NV करप्टेड और FTPM-NV स्ट्रक्चर चेंज्ड। हमको पता चल गया कि ये डिस्प्ले दे रहा, ये फैंस रुक चुके हैं क्योंकि टेम्परेचर नॉर्मल है। तो मैं इसको क्या करता हूँ, कैबिनेट में बिल्ड कर लेता हूँ। उसके बाद अच्छे से यहाँ पर जो है, अच्छे से जो है इसका कीबोर्ड माउस वगैरह लगाकर इसका जो है वीडियो कंटिन्यू करते हैं। तो अभी हमारा जो है मदरबोर्ड लग चुका है, लेकिन एक और कमेंट यहाँ पर मैं करना चाहूँगा, मदरबोर्ड के बारे में नहीं है, इस केस के बारे में। ये केस एक फालतू केस है, ये सिर्फ लो एंड बिल्ड्स के लिए। अगर 3200 जी वगैरह बिल्ड करने वाले हो तो ये ले सकते हो, लेकिन इसके बाद कस्टमर के लिए थोड़ी सी दिक्कत आ जाती है इसको कूल करने में, क्योंकि आगे जो है बंदा एक्सपेंड ही करने वाला है, इससे नीचे नहीं जाएगा। तो यहाँ पर आपको जो है GPU को ठंडा करने के लिए या अपने CPU के लिए, अगर आपके डिग्री टेम्परेचर यहाँ पर जो 40 डिग्री क्रॉस कर रहा है, तो पंजाब एरिया में तो भाई ये इजीली क्रॉस कर रहा है, मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। तो यहाँ पर आपको जो है केस थोड़ा सा और अच्छा लेना चाहिए। आप फैंस एक्स्ट्रा लगा सकते हो, तो आपके लिए एक अच्छी ऑप्शन रहेगी। अभी आगे बढ़ते हैं, हमारा GPU लगाते हैं और हमारी जो केबल्स को हम जो है लगा लेते हैं। तो यहाँ पर गाइस हमारा जो है बिल्ड अभी कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पर मैंने सारे कंपोनेंट्स अच्छे से यहाँ पर लगा दिए हैं। PC हमारा ऑन हो चुका है। मैं ऐसे मदरबोर्ड्स को बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूँगा। आई थिंक कि ये मदरबोर्ड बहुत पुराना हो चुका है, तो B350 मत बाय करना भाई, ये मेरी एक रॉन्ग चॉइस थी। इसके बिना आप यहाँ पर जो है कोई भी मदरबोर्ड बाय कर सकते हो। A320 ले लो, इससे अच्छा तो कम से कम रैम की ओवरक्लॉकिंग तो वहाँ पर आपको देखने को मिल ही जाएगी। दिक्कत है यहाँ पर हमारे पास ये आ रही थी कि यहाँ पर जो हमारी SSD थी, मेरे को लगा कि उसमें विंडोज़ मेरी डाली हुई है पहले से, लेकिन वो मैंने फॉर्मेट कर दी थी, मेरे को याद आया, तो थोड़ा सा वहाँ पर दिक्कत आ गई। अभी विंडोज़ फिर से इंस्टॉल हो रही है, इसका मैं थोड़ा सा टाइम लैप केस बना लेता हूँ और आपको इसके बाद मिलते हैं। और यहाँ पर आपको जो है इसके बेंचमार्क शो करेंगे कि ये PC कैसे आपको जो बेंचमार्क्स देगा 20,000 रुपये में, कैसी यहाँ पर आपको जो परफॉर्मेंस देखने को मिलने वाली है।
तो यहाँ पर गाइज हमारा पीसी बिल्ड यहाँ पर जो रेडी हो चुका है और इसके बेंचमार्क्स यहाँ पर मैं डाल चुका हूँ। इसके बाद यहाँ पर कुछ और बिल्ड्स भी आ सकती हैं अगर आपको चाहिए। ये हमारा पीसी बिल्ड अभी यहाँ पर जो इसकी विंडोज़ हो चुकी है, लेकिन इसके बाद मैं यहाँ पर बेंचमार्क्स वगैरह यहाँ पर इंक्लूड कर दूँगा। थोड़े से कैमरा एंगल्स भाई बेकार सही है, मेरे वीडियो मेरे को सस्ती रिकॉर्ड करने वाली आती नहीं है, और जो मैं अच्छे से रिकॉर्ड करता हूँ वो भी सस्ती बन जाती है। ठीक है, ये पीसी बिल्ड तैयार हो गया। बेंचमार्क्स आपने देख लिए हैं। 20,000 रुपये में GT5 वगैरह की जितनी भी गेम्स आती हैं, GT5 हो गई, वारजोन हो गया, वो भी खेल पाओगे। वेलोरेंट तो भाई बहुत अच्छे से चलाएगा। 470 की जगह 570 को बाय कर सकते हो। और भी अच्छे ऑप्शंस हैं मार्केट में, प्राइस के ऊपर डिपेंड करेगा। ठीक है, आपको कौन सी डील मिलती है। अगर हमसे बिल्ड करवाना है भाई तो हम भी बिल्ड करके देख सकते हैं। आप केस न्यू बाय कर लेना, अगर हमसे चाहिए तो हम भी दे देंगे, यूज भी दे देंगे। तो आप मेरे को कॉन्टैक्ट कर सकते हो अगर आपको थोड़े बहुत पीसी पार्ट्स चाहिए। ज़्यादा मैं यहाँ पर सेलर वगैरह नहीं हूँ। कुछ बंदों के लिए, कुछ खास बंदों के लिए, पहले सब्सक्राइबर्स के लिए यहाँ पर जो मैं कर सकता हूँ। तो मिलेंगे गाइस एक और नई वीडियो के साथ कभी फिर। अभी के लिए यहाँ पर हमारे इस व्लॉग टाइप वीडियो को एंड करते हैं। मिलते हैं गाइस एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।